दोस्तों अगर आपका भी फ़ोन में कभी साउंड का प्रॉब्लम आता है या फिर साउंड स्लो है तो आइए आज के वीडियो में जानते हैं कि कैसे ठीक करें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका टेक्नो फेयर के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों सबसे पहले आपको सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। सेटिंग्स पे जाते ही आपको साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा जो ऑप्शंस ऊपर में देख रहे हैं वॉल्यूम का। फिर नीचे में आपको देखने को मिलेगा साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स पे, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद एडॉप्ट साउंड पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको देखने को मिल रहा होगा ऑफ साउंड, नो बूस्ट और ओवर 60 ईयर ओल्ड, 30 ईयर ओल्ड, 60 ईयर्स ओल्ड, 30 टू 60 ईयर्स ओल्ड, ऐसा ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे आपकी एज की अकॉर्डिंग भी होता है कि हियरिंग जो पावर होती है थोड़ा सा लो हो जाती है, तो ऐसे भी अगर आपको ऐसा देखने को मिल रहा होगा, अगर आवाज़ कम है तो यहाँ से भी आप टेस्ट कर सकते हैं अपनी साउंड्स की, जो हियरिंग टेस्ट है जो कर सकते हैं उसके अकॉर्डिंग आप जो है अपने फ़ोन की वॉल्यूम्स को आप थोड़ा-सा बढ़ा सकते हैं, एनहांस कर सकते हैं। ये एक ऑप्शन हो गया। हालाँकि अब दूसरा ऑप्शन है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करें। हालाँकि यहाँ पे जो हियरिंग टेस्ट है, यहाँ पे येस और नो को क्लिक करना है। जैसे-जैसे आप ईयरफ़ोन को एक बार इजेक्ट करेंगे तो आपको क्लियरली सुनाई देगा आपकी जो साउंड्स यहाँ की फ्रीक्वेंसी है, लेफ्ट साइड, राइट साइड्स सो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। बाकी जो दूसरा ऑप्शन है, जहाँ हम वापस से जाएँगे, साउंड प्रोफ़ाइल को बैक करेंगे और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। दूसरा ऑप्शन जो है वॉल्यूम का है, वॉल्यूम पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है अलग-अलग रिंगटोन, मीडिया, नोटिफ़िकेशन सिस्टम सबका अलग-अलग साउंड्स होता है, वो अपने अकॉर्डिंग आप रखते हैं। हालाँकि मैंने कुछ चीज़ों का फुल किया है, लेकिन 3 डॉट जो ऊपर में दिख रहा है राइट कॉर्नर पे, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। मीडिया वॉल्यूम लिमिट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा ऑफ है, तो इसको ऑन कर लेंगे और कस्टम वॉल्यूम लिमिट को फुल कर देंगे। यहाँ से जो है वो आपका जो साउंड है वो एनहांस हो जाएगा, साउंड जो है वो बढ़ जाएगा। लेकिन एक बात ध्यान रखिए, यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है, अगर आप ईयरफ़ोन्स, ब्लूटूथ वगैरह यूज़ करते हैं, तो वहाँ जो है इसकी आवाज़ ज़्यादा होगी, तो इसको आप अपने अकॉर्डिंग ही एडजस्ट करें, हमेशा फुल पे ना रखें। तो दोस्तों ये है जो सेटिंग्स जिससे आप अपने क्वालिटी जो है साउंड्स की उसको बढ़ा सकते हैं, थोड़ा-सा एनहांस कर सकते हैं। लेकिन अगर कुछ इंटरनल प्रॉब्लम है तो आप जाके सर्विस सेंटर में एक बार चेक करवाएँ, तभी आप जाके ये ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों एक और ऑप्शन है जो हियरिंग एनहांसमेंट है, जो सुनने की जो क्षमता है, यहाँ से आप जो चीज़ें हैं वो थोड़ा-सा लेफ्ट या फिर राइट, अगर किसी को प्रॉब्लम होती है राइट साइड ईयर में या फिर लेफ्ट साइड ईयर में, किसी में कम आवाज़ सुनाई देता है, तो यहाँ से आप इस चीज़ को बैलेंस कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।